तो दिल्ली के दिल कनॉट प्लेस में एक बार फिर से हम आ पहुंचे हैं जानने के लिए कि आखिर देश की आवाज क्या है। और आज देश की आवाज में दरअसल हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर संघ प्रमुख मोहन भागवत ने सरकार से ये क्यों पूछा, उन्हें ये क्यों कहना पड़ा कि जब देश में कोई युद्ध नहीं हो रहा किसी से, तो फिर आखिर शहादत क्यों हो रही है और हर कुछ दिनों के बाद कोई ना कोई जवान सरहद पर शहीद क्यों हो जाता है। नमस्कार, मैं हूं सऊद मोहम्मद खालिद आपके साथ और देश की आवाज में दरअसल बात आज संघ प्रमुख मोहन भागवत के उस बयान की जिस पर उन्होंने सरकार से सवाल पूछा कि आखिर आए दिन देश के जवान शहीद क्यों हो रहे हैं, क्योंकि अभी बहुत दिन गुजरा नहीं है जब रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण ने बाकायदा ये बात कही थी कि उनकी सरकार के कार्यकाल में अभी तक कोई भी बड़ा आतंकी हमला नहीं हुआ, जिस पर विपक्ष ने उन्हें पठानकोट हमला, उरी अटैक और साथ ही साथ अमरनाथ यात्रियों पर बस पर जो आतंकी हमला हुआ था उसको याद दिलाते हुए हमला बोला था। अब संघ प्रमुख ने भी आखिर ये सवाल क्यों उठाया है और इसका मतलब क्या है? क्या सरकार और संघ के बीच 2019 के चुनावों से पहले दूरियां बढ़ रही हैं? अपने आप में ये सवाल है। पूरी खबर क्या है पहले आपको एक रिपोर्ट के जरिए दिखाते हैं, उसके बाद यहां पर मौजूद है हमारे साथ दिल्ली की जनता और इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे इसी मुद्दे पर कि आखिर देश की आवाज क्या है। लेकिन पहले देखिए यह रिपोर्ट। आजादी के बाद अपने देश के लिए मरने का समय सीमाओं पर रहता है जब युद्ध आता होता है। अपने यहाँ पर युद्ध नहीं तो भी शहीदियां होती है। इसका कारण है कि हम अपना काम ठीक नहीं कर रहे। संघ प्रमुख मोहन भागवत का यह बयान मोदी सरकार के लिए किसी नश्तर से कम नहीं कहा जा सकता, जो लगातार ये दावा करती आ रही है कि मोदी सरकार के दौरान कोई भी बड़ा आतंकी हमला नहीं हुआ। We have not had one major terrorist attack in this country after 2014. Let us remember that. Remind our people that this country has lived a peaceful 5 years. रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण का यह बयान कुछ दिनों पहले का है, जब बीजेपी के राष्ट्रीय अधिवेशन में मोदी सरकार के कार्यकाल में हुए कामों का बखान कर रही थी वो। और उनके मुताबिक 2014 के बाद देश में एक भी बड़ा आतंकी हमला नहीं हुआ। उस दौरान भी सवाल उठे थे कि जब सब कुछ शांतिपूर्ण था तो फिर 2 जनवरी 2016 को पठानकोट एयरबेस स्टेशन पर आतंकी हमला क्या था? इसके अलावा 18 सितंबर 2016 को भी उरी में सेना के हेडक्वार्टर पर आतंकी हमला हुआ था। इस हमले में 19 जवान शहीद हुए थे। वहीं 10 जुलाई 2017 को भी अनंतनाग में अमरनाथ यात्रियों से भरी बस पर आतंकी हमला हुआ था। 2 अलग अलग जगहों पर आतंकियों ने इस हमले को अंजाम दिया था, जिसमें 7 लोग मारे गए थे और करीब 32 लोग इसमें जख्मी हुए थे। आरटीआई के जरिए मिले गृह मंत्रालय का एक आंकड़ा यह भी बताता है कि 2014 से मई 2017 तक 812 आतंकवादी घटनाएं हुई हैं। रक्षा मंत्री के इस बयान के बाद विपक्ष ने रक्षा मंत्री पर भी कई सवाल खड़े किए थे और अब बिना युद्ध के बढ़ती सैनिकों की शहादत पर खुद संघ प्रमुख के सवाल ने मोदी सरकार को कटघरे में खड़ा कर दिया है, जिसका जवाब देना सरकार के लिए आसान नहीं होगा। बात सिर्फ सैनिकों की शहादत की नहीं है, इसके पहले भी राम मंदिर से लेकर कई मसलों पर संघ और मोदी सरकार के बीच दूरियां दिख चुकी हैं। इसके बाद सवाल यह भी कि क्या संघ और मोदी सरकार के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा? ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 24। और संघ और सरकार के बीच क्या सब कुछ ठीक नहीं है? सवाल सिर्फ इतना ही नहीं है, बल्कि उन्होंने एक बेहद गंभीर एक कहीं ना कहीं तस्वीर पेश करने की भी कोशिश की है कि आखिर जब देश में युद्ध जैसी स्थिति नहीं है तो फिर आए दिन हमारे जवान सरहद पर शहीद क्यों हो रहे हैं। इसी पर जरा आज हम जानेंगे कि आखिर देश की आवाज क्या। और हमारे साथ मौजूद है यहाँ पर तमाम लोग, उनसे जरा सवाल लेने की कोशिश करते हैं और जानते हैं कि वो क्या कहते हैं। सर आप बताइए, आखिर संघ प्रमुख ने जो बात कही है कितनी सही? संघ प्रमुख ने बड़ी सोच समझ के फैसला दिया है। वो ये देख रहे हैं कि ये छद्म युद्ध कैसे चल रहा है। पाकिस्तान बार बार वहाँ से हैवी अलर्ट छोड़ रहा है कि पब्लिक मर रहे हैं, सैनिक मर रहे हैं हमारे, और हम उनके ऊपर बस 1-2 अटैक करने के बाद फिर हम शांत बैठ जाते हैं। मैं ये कहना चाहता हूँ, संघ ने अपना पूरा इसके अंदर तह में जाके ये चेतावनी दी है
मोदी सरकार को कि भाई कुछ जल्दी करो, इतने उग्रवादी उनके शहर पे आ रहे हैं, मौसम खराब है, उसका फायदा उठा रहे हैं, इसीलिए आप जल्दी से जल्दी इसका जवाब दीजिए और अच्छा जवाब दीजिए। क्या संघ ने सरकार को चेतावनी दी है सर? देखिए, मेरा एक मानना है कि मोहन भागवत जी एक तो आरएसएस प्रमुख है, दूसरा वो बीजेपी के भी सुप्रीम है, कहीं ना कहीं से बीजेपी को सपोर्ट करते हैं। नहीं सर, संघ अलग है, संघ और बीजेपी अलग है वो संस्था अलग है। ठीक है, ठीक है, लेकिन ठीक है। आप हाँ, मेरा ये मानना है जो इनकी टाइमिंग है, अभी तक ये बीजेपी सत्ता में आई थी ये बोल के कि हम 1 सर के बजाय 10 सर लेकर आएंगे, 4 साल आप 10 सर गवाते रहे, और जब ये 2019 का चुनाव आया है और चुनाव के टाइमिंग को देखते हुए संघ प्रमुख ने बहुत ही बढ़िया राजनीति करती है बीजेपी, संघ प्रमुख को आगे लाके और फिर बैक डोर से अपना काम बना। सर इससे तो नुकसान होगा ना? नुकसान कहाँ है? ये राजनीति है, ये राजनीति के पहले क्या नुकसान नहीं है क्या? सर नुकसान बिल्कुल है। सर एक बात बताइए कि आज इनको हर चीज की तैयारी याद आती है, नजर आती है क्या? मोदी जी आप अभी कह रहे थे कि संघ के मोदी जी परिवार नहीं रहे, सारा संघ जो चल रहा है वो मोदी जी के इशारे पे चल रहा है। आज भी आप बिल्कुल नहीं काट सकते कि संघ आज किसी और स्थिति में। उन्होंने जो बयान दिया उसका मतलब क्या? उसका मतलब ये कि राजनीति बयान है सर, ये राजनीति से जा रहा है सर, राजनीति से जुड़ रहा है। अगर ये राजनीति हमारे जवान शहीद हो रहे हैं ना? बिल्कुल सर शहीद हो रहे हैं। मैं सर आपसे एक ही सवाल मांगूंगा, 2014 की सीडी चला लीजिए। 2014 के अंदर मोदी जी ने कहा था कि वो 1 मारेंगे हम 10 मारेंगे। सर मुझे आज तक 2014 से लेकर 2019 खत्म होने वाला है, आप बता दीजिए कि हमारे सैनिक कितने मरे और उनके सैनिक कितने मरे। सबसे ज्यादा आंकड़ा हमारे सैनिकों के मरने का होगा, उनके मरने का एक भी नहीं होगा। बड़ी बात क्या ऐसा है? नहीं, उन्होंने बहुत अच्छा मुद्दा उठाया है। मोहन भागवत जी एक केवल राजनीतिक नहीं है, उन्होंने एक समाज सेवी हैं। उस समाज के नज़र से देखे कि यहाँ हमारे देश में जितने भी लोग हैं, हमारे जो जवान हैं वो शहीद हो रहे हैं, इस पर सरकार कोई गंभीरता से कुछ भी बात नहीं ले रही है। वो बस केवल राजनीति कर रहे हैं, ये देश में ये आएगा, बिजनेस आएगा, ये आएगा, वो आएगा, लेकिन हमारे सेना के बारे में कुछ नहीं सोच रही है। तो मोहन भागवत जी ने इतना देर से इंतजार किया, उसके बाद आखिरी में आप बोले कि आप संभल जाओ, नहीं तो फिर आपका 19 में भारी क्या वक्त बचा है क्या? इतना वक्त बचा है कि संभल पाए? सर ऐसा है, वक्त अभी फिर मोदी जी का आने वाला है। संघ ने ये जो विचार रखा है इसलिए रखा है कि कितने उग्रवादी मारे गए, हमारे सैनिकों ने कितने उग्रवादी मारे, पर हमारे सेना का मनोबल डाउन करते हैं, इसीलिए ये बातें आगे उठ के आती हैं। क्या सर हमारे को सर बिल्कुल उम्मीद नहीं लगती, मेरे को मोदी जी से कोई उम्मीद नहीं है। 2019 तो भूल जाए। दूसरी बात यह है कि जो वो कह रहे हैं कि जो सर लेकर आएंगे, सर एक भी सर नहीं लेकर आए। मुझे 2014 के बाद से, अब मैं फिर आपको एक बात कर रहा हूँ, 2019 हो गई है, आप मुझे बता दी कितने पाकिस्तान के अंदर उन्होंने हमले करे? पाकिस्तान ने हर हमले उनके ऊपर करे, सैनिक रोज मारा जा रहा है। नहीं, सर्जिकल स्ट्राइक की बात कही गई थी और तमाम बातें भी कही गई थी, आप क्या कहेंगे? क्योंकि रक्षा मंत्री कहती है कि कोई बड़ा आतंकी हमला हुआ नहीं है। सर जब 2014 में जब चुनाव हुआ था, उस समय उनका जो स्पीच था वो डिफरेंट था, और अभी सिर्फ वो वोट बैंक कर रहे हैं बस। वोट ठीक है, तो वोट बैंक के लिए कुछ हो रहा है। और यहां पर देखिए हमारे पास कुछ आंकड़े भी हैं, और बार बार जो है मोदी सरकार के 5 साल जो अभी तक गुजरने वाले हैं, 5 साल अभी पूरे हुए नहीं लेकिन कुछ वक्त बचा है, और मनमोहन सरकार के 10 साल को आपस में कंपेयर किया जाता है। तो अगर हम आतंकी घटनाओं और शहीदों की शहादत की बात करें तो मनमोहन सरकार के 10 साल वर्सेस मोदी सरकार के ये 4.5 साल से ज्यादा का वक्त क्या कहता है और आंकड़े क्या कहते हैं, जरा हम वो बताते हैं। बता दें कि मनमोहन सरकार के 10 साल में 4241 आतंकी मारे गए, जबकि मोदी सरकार के 4.5 सालों में 701 आतंकी ही मारे गए। वहीं आम लोगों की अगर जो जान गई है उसमें 1788 लोग 10 साल के अंदर आम शहरी मारे गए मनमोहन सरकार में, और मोदी सरकार में 161 आम शहरी मारे गए। इसके अलावा जवानों की शहादत की बात करें तो 1177 जवान 10 सालों में शहीद हुए, तो वहीं मोदी सरकार के 4.5 सालों के कार्यकाल में 303 जवान शहीद हो चुके हैं। तो ये भी अपने आप में चिंताजनक स्थिति है, और कहीं ना कहीं ये बात कहीं ना कहीं सोचने की है कि आखिर जब देश में कहीं किसी तरह के युद्ध की स्थिति नहीं तो फिर जवान क्यों शहीद हो रहे हैं। हमारे साथ कुछ और भी लोग हैं, उनसे भी समझने की कोशिश करते हैं। और कौन बोलेगा? जी हाँ जी, बताइए। अभी जैसे यहाँ पे कुछ लोग बोल रहे थे कि एक के बदले 10 सर नहीं लाएंगे, ये वही लोग हैं जो जब पत्थरबाजों के ऊपर हमारी सेना
पैलेट गन से और उनके ऊपर प्रहार करती है, जब हमारे सैनिक घायल हो जाते हैं, तो ये वही लोग हैं जो रोते हैं ह्यूमन राइट्स का नाम लेके कि ये पत्थरबाजों क्यों मारे, तो ऐसा भेदभाव क्यों? पाकिस्तानी सेना हमारी सेना को मारे तो वो गलत, बट पत्थरबाज हमारी सेना लेकिन एक के बदले 10 सर तो नहीं आ रहा ना, ये बात भी तो मोदी जी नहीं आ रहा है, बट जो पत्थरबाज तो फिर बट आ गया ना जो पत्थरबाज हमारे सैनिकों को घायल कर रहे हैं उनके खिलाफ ये क्यों नहीं बोलते? ये उस टाइम क्यों रोते हैं? संघ प्रमुख ने ही बोला है, संघ प्रमुख में कुछ नहीं बोला। मैं आम जनता के नाते आम जनता में ये बोल रहा हूँ, तो पत्थरबाजों में और पाकिस्तानियों में भेदभाव क्यों? जब मैं शहीद सुधाकर सिंह जी के गांव से हूं और मैंने वो दुख, वो तकलीफ देखा है, उनके परिवार का देखा है। मैं चुराट क्षेत्र से हूं। हमने देखा है कि राजनीति किस तरह से हो रही है। जब उनका गला काटा गया था तो 10 सर बात करके और आप सत्ता में आए, और उसके बाद आप सिर्फ राजनीति कर रहे हो। आप डिसीजन लो ना, और इतने प्रचंड बहुमत से आए हो, आज आप डिसीजन नहीं ले पाओगे, कल फिर आप बोल दोगे कि हमारे पास तो मैंडेट ही नहीं है। तो ये कोई बात नहीं हुई। जी यहाँ पर कुछ और लोग हैं जो बात करना चाहते हैं। जी जी बताएं। सर, जब मैं एक बार मेट्रो में था तो एक जवान एयरपोर्ट से आ रहे थे, तो उनसे मैं पूछा सर आप कहाँ से हो, तो उन्होंने बोला कि मैं जम्मू कश्मीर से हूँ। तो मैंने उनसे पूछा कि सर प्रॉब्लम क्या है, तो उन्होंने एक बार बोला कि सब सिर्फ सरकार चाहेगी तो हो जाएगा, बस सरकार चाहेगी तो हो जाएगा, लेकिन सरकार चाहती ही नहीं है। सबसे बड़ा मुद्दा ये है। आज सरकार जब चाहेगी तब होगा। ठीक है, तो कई तरह की बातें हैं। देखिए रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण कहती है कि कोई बड़ा आतंकी हमला नहीं हुआ, लेकिन रक्षा मंत्रालय से ही प्राप्त आंकड़े ये बयां करते हैं कि 2014 मई से लेकर के 2017 तक 812 आतंकवादी घटनाएं हुई हैं और तीन तो बड़े आतंकी हमले हुए हैं। इस पर कुछ और लोगों से भी हम जरा रिएक्शन लेते हैं। कुछ और लोग अगर हैं जी। हमारे जवानों की शहादत पर कोई बोल नहीं रहा है, ऐसा कैसे हो सकता है? यही तो देश की विडंबना है कि कोई जवान की शहादत पर बोलने को तैयार नहीं। देखिए, जैसा आपने पूछा हमसे कि मोहन भागवत जी ने एक सवाल उठाया है, तो कहीं ये बीजेपी और आरएसएस में दरार तो नहीं है, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि हर देशभक्त को ये सवाल उठाना चाहिए। अगर एक भी हमारे देश के किसी भी नागरिक की मृत्यु होती है तो प्रश्न ये है कि पहले के अपेक्षा जो है अभी के समय में क्या हो रहा है। तो आप देखेंगे कि जवान तो हमारे यहाँ मर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान के भी जवान मारे जा रहे हैं हमारे यहाँ से, और पाकिस्तान एक के बदले 10 सर आ रहे हैं। नहीं, लेकिन आप इस सरकार की इस उपलब्धि को भी तो देखिए कि जिस तरह से राजनीतिक आर्थिक स्तर से पाकिस्तान को इस सरकार ने पूरे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर घेरा हुआ है, और पाकिस्तान जिस तरह से जो है आर्थिक और राजनीतिक रूप से कहीं ना कहीं जो है वो फंसा हुआ पड़ा हुआ है अंतर्राष्ट्रीय मंच पर। तो इस उपलब्धि को भी सरकार को देखिए। तो अगर हम चलिए, सरकार की कुछ उपलब्धि भी है, लोग यहाँ पर मान रहे हैं कि सरकार ने कुछ अच्छे काम किए हैं, लेकिन हाँ ये भी लोग कह रहे हैं कि एक के बदले 10 सिर तो नहीं आ रहे, लेकिन सरकार कुछ कर भी रही है। लेकिन कुछ ऐसे भी लोग हैं जो ये कह रहे हैं कि 2014 के जो भाषण हैं उनको अगर उठा लिया जाए तो आज स्थिति बदली हुई नजर आती है। कुछ और लोगों से भी जरा उनके रिएक्शन लेंगे और देश की आवाज क्या है और भी समझने की कोशिश करेंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद कहीं जाइएगा मत, बने रहिए न्यूज़ 24 के साथ। देखिए, देश की आवाज हम यहाँ जानने की कोशिश कर रहे हैं और इस वक्त यहाँ पर ही कम से कम जो यहाँ पर लोग मौजूद हैं उन्हीं के बीच में आपस में बातचीत हो रही है और देश की शहादत को जो तमाम जो शहीद हो रहे हैं जवान हमारे, और उस पर जो राजनीति होती है, राजनीतिक रोटियां सेकी जाती हैं तमाम सियासी पार्टियों की तरफ से, उसको लेकर के यहाँ पर ही आपस में बातचीत हो रही है। लेकिन जरा बताइए क्या प्रश्न? आप समझिए, भारत देश का किसान खेत में ही दम तोड़ दे रहा है, देश का नौजवान सड़क पे दम तोड़ दे रहा है। आप समझिए, भारत देश की सरकार 4.5 साल से ज्यादा समय हो गया, 3 महीने चुनाव को भी हो गया है। भारत देश के प्रधानमंत्री से लेकर उनके तमाम कैबिनेट के मंत्री कहते हैं कि मंदिर अयोध्या में बनना चाहिए, हम उसके लिए शहादत भी कर देंगे और हो सकता है उससे बड़ी बड़ी घटना कर देंगे, लेकिन इलाज कराने विदेश जाएंगे, अपने बच्चों को विदेश पढ़ाएंगे। हमारा देश का नौजवान किसान यही खटकेगा। जब आपको आपको जब इलाज ही कराना है तो क्या अपने भारत देश में हॉस्पिटल नहीं है? लेकिन सिर्फ इलाज की बात नहीं है, यहाँ पर शहीदों की शहादत पे रखी है ना। देखिए, सैनिकों का शहादत का मुद्दा बहुत ही गंभीर मुद्दा है। इस पर राजनीति नहीं करना चाहिए, बल्कि कड़ा ठोस कदम उठाना चाहिए। इस पर राजनीति हो रही है? यही सर सबको मंदिर और मस्जिद पे ही है। ये जो इतना सैनिक
ये हो रहा है, उनके लिए कोई नहीं है। आप लोग थोड़ा दिमाग लगाओ। ये लेकिन संघ प्रमुख ने सुनिए मेरी बात, संघ प्रमुख मोहन भागवत ने ही सरकार से कहा कि जब युद्ध नहीं तो फिर जवान शहीद क्यों हो रहे हैं, इसका जवाब आप दीजिए। सॉरी, युद्ध नहीं हो रहा है तो फिर जवान क्यों शहीद हो रहे हैं हर दूसरे दिन? वो तो होगा ही। दिस इज ऑल्सो पॉलिटिक्स। कोई चाहता है यार? कोई नहीं चाहता है जो ठीक से हो जाए। कहाँ पे जवानों की शहादत हो, ये कोई नहीं चाहता जी। देखिए सर, 2019 के इलेक्शन अब अपने सामने है, जो लोकसभा के इलेक्शन हो रहे हैं, ये कभी उड़ी पे फिल्म के लिए स्पॉन्सर करने वाले होते हैं और कभी दूसरे प्रोपेगेंडा से लोगों के जो मूल समस्याएं हिंदुस्तान की आवाम की है, उन समस्याओं से लोगों का ध्यान भटकाने का काम हो। देखिए, ये अभी जो ये बोले हैं भागवत जी, इनको शुरू से ही इसको यदि गार्जियन के तौर पर ले रहे थे अपने आप को, तो इन्हें शुरू से ही इसको हमेशा ट्रीटमेंट चुनावी माहौल देते रहना चाहिए था। आज आखिर वो क्यों कह रहे हैं? नहीं, ऐसे तो नुकसान ही होगा ना फिर। ये भी जान लीजिए कि ये जो मतलब कि ये मतलब पहले से ये क्यों नहीं बोले। आज ये जो देश है हमारा, ये किसी एक के कमिटमेंट से नहीं चलेगा। ये उतना ही हिंदू का है, उतना ही मुसलमान का, उतना ही ईसाई का है। पहली बात हो गई। और रह गई बॉर्डर पे जो ये लोग मारे जा रहे हैं, बॉर्डर पे जो ये लोग मारे जा रहे हैं, ये राजनीतिक इच्छा शक्ति नहीं है। यदि इच्छा शक्ति रहे, सुनिए, हम लोग गांव से बिलोंग, आखिर आर्मी में जाता कौन है? गांव से लोग जाते हैं, हमारे गांव के युवा मरते हैं, उनकी चाहत रहती है मुझे जॉब मिले, जॉब नहीं है इसलिए वो वहाँ पे जाते हैं। और सुन लीजिए एक मिनट, सुन लीजिए अभी एक मिनट और दीजिए मुझे, मैं और बता रहा हूँ। समय नहीं है। आज आए थे ये लोग विकास के लिए आए थे ये लोग, कहाँ तक चले गए हैं? आ गए मंदिर मस्जिद। ठीक है। बहुत से देखिए लोगों के अंदर जो है ये भावना है और सरकार को ये समझना पड़ेगा कि आखिर लोगों के दिल में उनसे क्या अपेक्षाएं हैं और जो देश की जनता है वो अपनी सरकार से क्या चाहती है। क्योंकि बातें अगर बड़ी की जाएंगी तो फिर उसे करके भी दिखाना पड़ेगा। अगर वो नहीं होगा तो फिर कहीं ना कहीं ये आक्रोश जो अभी नजर आ रहा है वो देखने को मिलेगा। बेहतर है कि संघ प्रमुख ने जो समझाने की कोशिश की है वो, और फिर यहां पर जो देश की आवाज निकल करके सामने आ रही है उस पर सरकार गौर करे। न्यूज़ 24 पे बने रहिए। आज की आवाज में आज के लिए बस इतना ही।